वर्षा पाग को गरम गरम आलू परोटा किपरि प्रस्तुत करवा ताल फ्रेंड्स आपण मैंने सब घरे आलू परोटा प्रस्तुत करुवे किंतु यार सठिक प्रणाली जान थे ताल फ्रेंड्स आसतु वीडियो माध्यम देखा कि आलू परोटा किपरि प्रस्तुत करा जाए। आपण मैंने वीडियो देखिपे केते सुंदर देखा जाउछि आलू परोटा खाइबा को मध्य बहुत टेस्टी। आपण मैंने डेरी न करी एहीपरि थरुटे प्रस्तुत करी देखंतु। ताल फ्रेंड्स प्रथमे आलू परोटा पई किछि अटा नै जिबा आपण मैंने जेतिके आलू परोटा पई आवश्यक अटा सेतिके नै जिबा अल्प लुण पकईदेवा 2 ରୁ 3 बड़ चामच रिफाइन तेल मुझे पकई नहीं भल भाव में गोल नहीं अल्प अल्प पानी दे भलसे चकुटी नवा जमीक आम रुटी बा परोटा अटा चकुटी था सेहीपरि भाव में मुझे अटा को चकुटी नहीं देखूँ एथर अटा चकुटा आम प्रस्तुत हो जाए अध घंटा छाड़ी नवा यापर आलू को सीझे नहीं देखूँ यहाँ भलसे यहाँ चकुटी नवा ताल फ्रेंड्स आलू चकुटा आम प्रस्तुत हो जाए। प्रथम कढ़ई किसी सोरिष तेल नहीं जावा तेल भलसे गरम है से जीरा और किसी सोरिष को भलसे फुटे नवा यापर टिकी टिकी करी काटिकी रखिथिबा पियाज को पकई भल भाव में प्रथम आम भाजी नवा से आम कंचा लंका अदा रसुण छेचा पकईकी किछि समय पई भाजी नवा या बेसी भाजवा नहीं बेसी कड़ा करवा नहीं यही टाइप एमती मु प्रथम भाजी नहीं से किसी चाट मसला जदि चाट मसला न थाए तेबे गरम मसला पकई नवा यापर अल्प किसी हलदी गुंड पकईकी तेल किछि समय पई प्रथम आम भाजी नवा ताल फ्रेंड्स देखो बघर आमर प्रस्तुत हो जाए चकुटिकी रखिथिबा आलू को पकईकी भल भाव में बघारी नवा या आपण मैंने आलू चटनी बा आलू भर्ता जहाँ भी आपण मैंने कहींपारे या प्रथमे भलसे बघारी नवा आपण मैंने चाहिए या न बघारी कंचा आलू नहीं प्रस्तुत करें ताल फ्रेंड्स स्वाद अनुसार लुण पकईदेवा और आवश्यक अनुसार धनिया पत्र व्यवहार करें यार बास्ना बहुत बढ़िया आसी थाए। ताल फ्रेंड्स देखो केते बढ़िया से आमर आलू चटनी प्रस्तुत हो जाए प्रस्तुत कर रखिथिबा अटा चकुटा से आम छोट छोट गुड़ा एमती प्रस्तुत करनबा यापर या रुटी टाइप बेली नवा ताल फ्रेंड्स एमती पतला पतला रुटी मु प्रस्तुत करनी पूर्व वीडियो रे आपण मानकु देखैछि पियाज परोटारे 2-3 प्रकार पियाज परोटा प्रस्तुत करथिले आपण माने जेकोसी टाइप रो प्रस्तुत करि नै परिबे। मु प्रथमे एहीपरि साइज रो पतला पतला रुटी प्रस्तुत करनी देखंतु केते पतला पतला हेछि रुटी या परे सेतिरे आमे रिफाइन तेल बा घियो पकई नै याकु चारियाडे एमती बोली नबा या परे प्रस्तुत करि रखिथिबा आलू चटनी बा आलू भर्ता बा आलू पूरा जहाँ भी आपण माने कहि परिबे से सब को देकी याकु चारियाडे एमती लगे नवा ताल फ्रेंड्स मुझे आलू को बघारिकी नहीं आपण मैंने चाहिए सीझा आलू को चकुटिकी कंचा पियाज सब मसला मसली पकईकी नहीं पारे ताल फ्रेंड्स किंतु बघारिकी टिके नेले यार बास्ना बहुत बढ़िया आसी थाए यापर अन्य एक रुटी को ताऊपर एमती देकी चारियाडू एमती चापी नवा जहाँफल कि रुटी सेकिला बेले आदौ खोलिब नहीं। ताल फ्रेंड्स गोटे तावा को भलसे गरम कर यापर प्रस्तुत कर रखिथिबा आलू परोटा को पकईकी या भलसे सेकी नवा टिके सेकी होला परे एथिरे आमे घियो बा रिफाइन तेल देदेबा जहाँ भी आपण मानकु पसंद जदि घियो पसंद घियो दे पारिबे नले रिफाइन तेल भी दे पारिबे। ताल फ्रेंड्स देखंतु केते बढ़िया से हमर प्रस्तुत हो जाई वर्षा पाग को गरम गरम आलू परोटा। ताल फ्रेंड्स आपण माने देखंतु केते बढ़िया से ही आलू परोटा प्रस्तुत हो जाई एई टाइप रे एमिति मु सब आलू परोटा को प्रस्तुत करि नैछि आपण माने एई टाइप रे थरुटे प्रस्तुत करि देखंतु आलू परोटा निश्चित भावे आपण मानकु पसंद आसीबो। ताल फ्रेंड्स आलू परोटा प्रस्तुत करबा समय एमिति भी कंटा चामच माध्यम रे आपण माने चारियाडू एमिति देले बहुत सुंदर देखा जाए थाए। ताल फ्रेंड्स यही टाइप एमती मु सब प्रकार आलू परोटा प्रस्तुत करनी। ताल फ्रेंड्स आपण माने वीडियो रे देखि पारुथिबे केते सुंदर हेछि आलू परोटा खाइबा को मध्य बहुत टेस्टी बास्ना मध्य बहुत बढ़िया। आपण माने भी डेरी न करी एही परि थरे बघारी की प्रस्तुत करि नियंतु आलू परोटा। ताल फ्रेंड्स मु आपण मानको देखौछि केते सुंदर केते बढ़िया से हमर आलू परोटा प्रस्तुत हेछि देखंतु। ताल फ्रेंड्स आपण मानको ए आलू परोटार वीडियो केमिति लागिला हमकु कमेंट माध्यम रे निश्चित भावे कमेंट करंतु। या पूर्व जदि चैनल को सब्सक्राइब करना तेज जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर नियंतु आ पाखरे आसुवा बेल आइकन को दबाई दियंतु। एहीपरि नुआ नुआ रेसिपी मुने आसीबे आपण मानक पई किपरि खूब कम समय सहज उपाय प्रस्तुत करि परिबे।